किसान भाइयों, आज मैं एक पंजाब के शानदार पशुपालक से आपको मिलवाऊंगा। ये भाई साहब मुझे काफ़ी लंबे समय से कांटेक्ट में था कि मेरे फार्म पे विज़िट करें। तो अब तक आपने काफ़ी वीडियो देखी होंगी, हरियाणा में इतने लीटर वाली भैंस है, इतने लीटर वाली है। लेकिन मैं आपको पंजाब के एक आम पशुपालक से मिलवाऊंगा जिसके खूंटे पे, जिससे अपने फार्म पे 23 लीटर वाली भी भैंस को रखता है। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं, यह है फार्म जिसका नाम है महालक्ष्मी डेयरी फार्म, जो कि पटियाला के गाँव हरपाल पर पड़ता है, जो कि घनौर के पास है। तो यहाँ पर सर का नंबर भी यहाँ पर मेंशन किया गया है, रिंकू पंडित जी। सर का नाम वैसे रामचरण जी है, उनसे आपको मिलवाना चाहता हूँ। ये सर का फार्म है। तो पंजाब में बेसिकली फार्म इसी टाइप के होते हैं। और एक जो अच्छी चीज़ मुझे यहाँ पर देखने को मिली है, ये पेड़ सूख चुका है नीम का। सर ने पेड़ काटने के बजाय यहाँ पर उसको सपोर्ट दी है, तो ये भी एक अच्छी कोशिश है। और अब सर के मैं आपको फार्म दिखाना चाहूँगा। इधर देख सकते हैं, इधर 2 हीफर खड़ी हैं और हीफर मैं आपको बाद में दिखाऊँगा। और तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये सर का चाफ कट रहा है। मैं आपको सर से मिलवाऊंगा और सर का शानदार पशुधन भी यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। तो सर जी नमस्कार। नमस्कार जी सर जी। तो रामचरण जी, मैं आपसे एक सवाल बहुत जरूरी है आज के समय में। हाँ जी। कि फार्मर तो भैंस तो रख लेगा, हाँ जी। ट्रेडिशनल तरीके से रखते आ रहे हैं, डेयरी हाँ जी। फार्म भी बना लेगा, अच्छा ही बना लेगा, हाँ जी। वीडियो देख के हम बना लेगा। तो आप बताएं मेरे पे हमें कि आप इनसे इनकम कैसे लेते हैं और कैसे सफल हो सकते हैं। सर देखो, अगर आप अच्छी क्वालिटी का दूध अवेलेबल कराते हो जी जी तो ऐसी बात नहीं, मैं जितना भी दूध होता है इनका गांव जी। में ही परचेज करता हूँ, कोई बाहर नहीं डालने जाता। गांव में ही सेल करते हैं हाँ आप? जी, 50 रुपये किलो मेरा दूध गांव में बिकता है जी। 50 रुपए पर केजी के हिसाब से अपने गांव में आपका गांव सारा में दूध बिक जाता है। शाम को 7 बजे देखना जी आप, 15 मिनट में सारा मिल्क खत्म हो जाता सेल है। हो जाता है, वो सेल हो कहीं जाता घर से जाने की दूर है। नहीं जरूरत जी नहीं नहीं, पड़ती। बिल्कुल नहीं। अगर आपकी क्वालिटी अच्छी है तो नेचुरली है कि ग्राहक भी आपको अच्छे मिलेंगे। क्वालिटी मतलब कैसे क्वालिटी क्वालिटी मेंटेन करनी दूध का है? मतलब ये है कि हम किसी भी पशु को आज तक इंजेक्शन लगा के, टीका लगा के दूध नहीं निकालते। ठीक है। ये हमारी सबसे बड़ी खास बात है। ठीक है। और उसके बाद कभी आज जितने भी दोची होती हैं, ये 2 नंबर के जो काम करती हैं, कोई किसी तरह की मिल्किंग के अंदर कोई चीज लड़ा के बेचना, ऐसा कभी नहीं किया है। पानी वगैरह कुछ भी बिल्कुल नहीं जी, मिला के मतलब ये बेचना कभी नहीं। सोचा नहीं ठीक है। इसके बारे ठीक है, आपके पास टोटल कितना दूध हो जाता है और उससे कितनी में। इनकम अभी हो जाती ड्राई है? पीरियड में है जी, 48 किलो दूध हो रहा है अभी मेरे पास। 48 केजी दूध हो हाँ जाता जी, है। हाँ जी। तो आपको 48 केजी से कितनी की इनकम हो जाती है? आप कभी महीने की कैलकुलेशन तो करते होंगे ना हाँ सर जी, हाँ आप? जी, बिल्कुल। भी महीने का कितना, आज के समय में कितना खर्चा अभी आज तो के नो दिन? प्रॉफिट नो लॉस में चल रहा है जी काम, क्योंकि ठीक इनकी है। सेवा चल रही है जी अभी तो। ठीक जितनी है। आमदनी होती है उतना तो, अब दाना अच्छा दाना बनवाने जाओ हाँ। तो वो 27-28 रुपये से कम नहीं पड़ता है पर केजी। ठीक है। तो अभी तो जितना कमाते हैं जी, अभी इन्हीं के ऊपर लग रहा है, जब ये यानी कि अपनी अभी पीक पे आएंगी। आप पीक पे आएंगी, हाँ जी, हाँ जी। तो तब आपको क्या तो प्रॉफिट होता है, 2 कितना या 3 प्रॉफिट? क्विंटल के दूध मुझे उम्मीद है जी, 20-20 लीटर वाली, 15-15 लीटर वाली भैंसियाँ जी। ठीक है। अगर कोई सेल नहीं भी होती, मेरा हाँ। मूड नहीं बना उस समय मुझे बेचने का, तो हाँ। मैं दूध से ही पैसे कमाऊंगा। ठीक है। तो यानी कि आपको इसको प्रोफेशनल तौर पे करते हुए कितना समय हो चुका है जी? मुझे अभी दूसरा साल है जी। मतलब कि आपका अभी स्टेब्लिश्ड हो रहा है इस काम, हाँ जी, इन्वेस्ट ही हो रहे हैं आपके पैसे, यानी कभी आप भैंस खरीद लेते हैं हाँ जी। और और मैंने ठीक। आज तक कोई लोन नहीं करवाया जी, ठीक है। किसी तरह की कोई बैंक से सहायता नहीं ली। जी जी। मैं दूध के बल से ही मैंने हम्म। ये काम शुरू किया है, आगे ठीक से है। आगे। तो इसीलिए फिर बाकड़ भैंस लेनी पड़ती है जी। हम्म हम्म। तो अच्छा पशु लेके आप उसे ड्राई पीरियड में भी ले लो, अच्छा तो अच्छा रहेगा जी। तो दोस्तों यहाँ पर मैं एक बात और मेंशन करना चाहता हूँ। जो पशुपालन है हमारा, जो डेयरी फार्मिंग है, वो ऐसा काम नहीं है कि इसमें आप रातों रात करोड़पति हो जाएंगे। लेकिन ये ऐसा धंधा है जिसको आप अपना के, क्योंकि आज की बेसिक नीड है दूध की। हर बंदे को जो भारत में है या दुनिया में कहीं भी है, उसको एक अच्छी क्वालिटी का दूध तो चाहिए। और भारत में जो दूध की डिमांड है वो बहुत ज़्यादा है, सप्लाई बहुत कम है। और इसका एक एक बड़ा इसमें यहाँ प्रॉब्लम आ रही है नकली दूध की। नकली दूध की जो समस्या है, उससे हमारे थोड़े किसानों को नुकसान हो रहा है। और जो पैकेट वाला दूध है उससे थोड़ा नुकसान हो रहा है। और लेकिन मैं आपको इतना एतबार दिला सकता हूँ कि 2016 से मैं भी पशुपालन कर रहा था। और इससे आप अच्छी इनकम कमा सकते हैं, बहुत अच्छी इनकम कमा सकते हैं, अगर आप अपने दूध को सीधा ग्राहकों तक सेल करेंगे। तो दोस्तों अब मैं और टॉपिक पे बात करना चाहूँगा सर से। तो सर मैं आपका सारा पशुधन अपने व्यूअर्स को दिखाना चाहता हूँ। हाँ जी। जो सबसे स्पेशल चीज़ है जो सर के पास है, जो उन्होंने काफ़ी ब्रीड सुधार में काफ़ी ध्यान दे रहे हैं। तो देखिए इस भैंस की कितनी हाइट है। आपको शायद वीडियो में इतना मेज़र नहीं हो रहा होगा, तो सर इसके पास आ जाएं तो अब शायद आप मेज़र कर पा रहे हों। और ऊपर से मैं आपको दिखाना चाहूँगा, वो उधर आप भैंसे देखिए कितनी उनकी कम हाइट है, क्योंकि वो नॉर्मल है। और इतनी हाइट बहुत रेयर होती है, इतना बॉडी स्ट्रक्चर। तो सर आप इस भैंस के बारे में आप हमें बताएं। ये भैंस
हरियाणा से मेरे एक मित्र हैं राजपुरा के अंदर, प्रीत डेयरी फार्म। जी जी मैंने वहाँ से ये बाखड़ परचेज की है। जी जी ये 3 महीने की गबन है और जी। अभी इसके नीचे 12 लीटर दूध है जी। 3 महीने का भी है सर। अभी पीक पे इसने कितना मिल्क रिकॉर्ड करा 23 था? लीटर दूध दिया है जिसने। कितना सर? 23 लीटर दूध दिया। 23 लीटर। तो हाँ। दोस्तों मैं आपको साथ साथ इसका ऑर्डर भी यहाँ पे दिखाना चाहूँगा। तो और ऑर्डर में एक खास चीज़ मैं आपको और दिखाना चाहूँगा। तो आप नशे देखें और ऑर्डर देखें कितना कॉम्पैक्ट है। इस कॉम्पैक्ट का काफ़ी जो हमारे कंपटीशन होते हैं उसके अंदर काफ़ी महत्व होता है। और जो सबसे बड़ी बात, हालांकि मैं सींग कहना चाहूँगा थोड़े से डाउन है क्योंकि मुर्रा के हिसाब से, और लेकिन आप बॉडी स्ट्रक्चर देखें कितना शानदार है और मिल्क भी काफ़ी अच्छा सर हमें बता रहे हैं। हाँ जी। तो सर इसको आपने दूध दो के वहाँ से लिया था? हाँ जी, दूध दो के लिया था जी। और मैंने अभी ये बाखड़, मैं पिछले साल भी उनके पास गया था कि मुझे आप जब भी ये परचेज करें, इसको बेचें तो मुझे दें ये जी जी। भैंस। तो अब की बार उनका मूड बना जी, तो मैं 1 लाख रुपए में इसको बाखड़ लेके आया मुझे। 1 लाख रुपए में हाँ जी। बाखड़ इसको लेके आए हो? हाँ जी, हाँ जी। ठीक है। तो सर मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आपने पशुपालन की शुरुआत कैसे होती है जी? अपने पशुपालन के बारे में आप हमें थोड़ा सा बताएं। दरअसल जी शुरू से ही मेरे जो फैमिली के मेरे फादर साहब थे, एक अच्छी भैंस रखते थे दूध पीने जी के जी। लिए। तो मैं एक पोस्ट ग्रेजुएट की हुई है मैंने, नौकरी के लिए मैंने बहुत ट्राई की, लेकिन कहीं जॉब का प्रोग्राम नहीं बना। मैं पारिवारिक तौर पे एक जिम्मेदार परिवार से रिलेटेड हूँ, तो मैंने सोचा क्यों ना ये पशुपालन का काम शुरू किया जाए। ठीक है। तो मैंने अपना मार्गदर्शन बनाया। सोनारियाँ से चौधरी करमवीर जी हैं, वो मेरे वहाँ पास में मेरे ननिहाल हैं, जालखड़ी गांव पड़ता है जी। तो उनका सोनारिया गांव है, मैं उनको मामा जी बोलता हूँ। उनसे मैंने नॉलेज ली जी मुर्रा के बारे में, कैसे पशु रखने चाहिए। आम हम जब गांव में जाते हैं तो 10 या 12 लीटर की भैंसें हमें देखने को मिलती हैं और इन्हीं को लोग कहते हैं, व्यापारी भी बोलते हैं भी बहुत दूध वाली है। लेकिन दुनिया बहुत आगे पहुंच चुकी है जी। 20-20, 25-25, 30-30 लीटर, 28 लीटर की प्रतियोगिता में भैंसें आ रही हैं जी जी। ये डिपेंड करता है आपका जो उनका लालन पालन है और उनको खाने की फीड है जी, फीड पाव ब्रीड पे इस पे ब्रीड के ऊपर भी बहुत फर्क पड़ता है। ठीक है। अब देसी नस्ल को हम जितना मर्जी खिलाए, उसमें दूध वही 12-13 लीटर ही निकालना है। तो इस कारण हमें हमेशा ब्रीड के ऊपर विशेष ध्यान देना चाहिए जी। ठीक है। अच्छा पशु अच्छा धन देगा हमें हमेशा। ठीक है। तो सर ब्रीड पाने के 2 माध्यम होते हैं, एक तो हम कहीं से अच्छी ब्रीड खुद जाके ढूंढ ले आए, और या हम अपने फार्म पे तैयार करें, लेकिन उसका प्रोसेस थोड़ा लंबा चला जाता है। आप मेरे हिसाब से ब्रीड खरीदने पे ज्यादा फोकस कर रहे हो। कारण ये है जी कि मैंने ये काम अभी 2 साल पहले शुरू किया है। तो मैंने अभी पहले शुरू में अच्छे पशु लिए हैं जो अब ये प्रेग्नेंट हैं, अच्छे बुलों से प्रेग्नेंट है। युवराज से प्रेग्नेंट है, सोनारिया से। युवराज का एक ब्रदर हुआ है धोनी, उनसे एक मेरे पास भैंस प्रेग्नेंट है। उन्हीं का एक भाई चांदवीर आया अभी मुक्तसर में 2nd नंबर पे, उनसे एक भैंस प्रेग्नेंट है। और ये सरकारी सीमन भी आपने यूज किया? हाँ जी। M150 ये सिरसा से HLD ठीक है। ये दूसरे ब्यांत की मेरी छोटी है। ठीक है। M150 से ये प्रेग्नेंट है जी। ठीक है। और ये M29 का एक बेटा है कोई उनके पास, प्रीत डेयरी के वालों के पास एक बुल है, M29 का बेटा है, वो उससे प्रेग्नेंट है ये। ठीक है। क्रॉस की हुई है। ठीक है। ये आप अलग अलग प्रकार के सीमन यूज करते रहते हैं। तो दोस्तों एक तो भैंस आपने इधर देखी सर की, और सर मैं एक बात आपसे और जानना चाहता हूँ, आप पोस्ट ग्रेजुएशन कब की थी, कौन सी स्ट्रीम में की थी सर? 2003 में मैंने ग्रेजुएशन की थी जी जी। और फिर मैंने पंजाब यूनिवर्सिटी से MA की संस्कृत की। लेकिन संस्कृत का स्कोप पंजाब में बहुत कम था। जी जी। तो वैसे मैं ज्योतिष से रिलेटेड हूँ, तो मेरा एक अपना ऑफिस है राजपुरा में, बैठता हूँ वहाँ 2 घंटे के लिए। पर मेरा ज्यादा फोकस मेन फोकस आपका रोजगार, शौक भी है और रोजगार भी अपना सिर्फ यही है। तो सर की आपने एक बफेलो देखी, ये बहुत शानदार बफेलो जिसका बॉडी स्ट्रक्चर काफी शानदार था, और एक और सर की जो ये बफेलो है इसका बॉडी स्ट्रक्चर भी काफी शानदार है। तो सर इस बफेलो के बारे में आप हमें बताएं। ये भी मैंने वहीं राजपुरा से प्रीत डेयरी वालों से पिछले साल 1,11,000 रुपये में परचेज की थी। जी जी। तो ये फर्स्ट लैक्टेशन में लेके आया था, 16 लीटर दूध था इसके नीचे। फर्स्ट लैक्टेशन में 16 लीटर दूध था इसका। ठीक है। बहुत बढ़िया लगा मुझे इसका। ठीक है। तो मैंने सोचा कि अच्छी ब्रीड को हमने अगर पैदा करना है तो बॉडी स्ट्रक्चर भैंस का अच्छा होना चाहिए। ठीक है। इसका बच्चा अच्छा अंदर ग्रोथ होगी। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं सर ने जो छत डाली है वो ट्रेडिशनल तरीके से डाली गई है। इसका अभी अप्रैल का महीना है, गर्मी काफ़ी हो चुकी है हरियाणा में भी, पंजाब में भी। तो आप देखें अभी यहाँ पे इतनी हमें गर्मी महसूस नहीं हो रही है, और नीचे सर ने मैट बिछाए गए हैं ताकि थोड़ा आरामदायक हो, और सफाई के लिए थोड़ा पक्का भी रखा गया है। कुछ एरिया सर के पास बाहर भी है। और अब हमने जो एक बात और महसूस की है, एक बात
कि बहुत सारे दोस्त हैं जो वो हमारे इस चीज़ें फोकस करते हैं कि भैंस के बॉडी स्ट्रक्चर कैसा हो और उसका सींग की क्वालिटी क्या हो, अडर की क्वालिटी कैसी हो, ऐसी हो वैसी हो, लेकिन प्राथमिकता में आप दूध को रखें। मैं आपको सर की एक ऐसी भैंस दिखाऊंगा जिसका बॉडी स्ट्रक्चर बिल्कुल जीरो है, सींग भी बिल्कुल जीरो है, लेकिन भैंस की दूध उत्पादन क्षमता सुन के आप भी हैरान होंगे, मैं तो हैरान हूँ। तो सर की एक भैंस मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये वाली। इसका आप सींग देखें पहले तो, यहाँ पे कोई खास सींग नहीं है। और इधर मैं आपको सर इसकी इस भैंस का बॉडी स्ट्रक्चर भी दिखा दूँ। आम है, थोड़ा निचड़ी हुई है। और थोड़ा सा मैं अडर भी दिखाना चाहूँगा। अडर भी थोड़ा नॉर्मल है, लेकिन स्पेस काफ़ी अच्छा है, साइज़ काफ़ी अच्छा है थनों का। तो सर बताएं इस भैंस के बारे में आप हमें, इसकी मिल्क प्रोडक्शन कितनी है? पिछले साल में जुलाई के महीने में जी जी भैंस हरियाणा के पास कैथल के नज़दीक खनौरी रोड के ऊपर जी जी एक गांव है फ्रांस वाला। ठीक है। तो वहाँ मेरे वो मित्र हैं अंकुर रावत जी, जी और उनके एक ब्रदर हैं। तो उनके पास से मैंने ये भैंस परचेज़ की थी। मेरा ख्याल है चौथे इलेक्ट्रिशियन में लेके आया था मैं इसको। ठीक है। तो इसने 23 लीटर दूध मुझे कंडे पे नाप के दिया था। वहां पर आपको कांटे पे नाप के वहां पर हाँ जी, 23 हाँ जी, लीटर हाँ जी, दूध लेके बिल्कुल, आए थे। बिल्कुल, बिल्कुल, और चुवाई आपके करके। पास आके कितना दिया सर इसने? ये जुलाई से चल रही है जी, अभी 13 लीटर दूध ले रही है जी। पिछले साल जुलाई से चल रही है और अब भी 13 लीटर दूध हाँ जी, ये भी है इसके नीचे। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। आपके पास इसने आके 23 लीटर दूध निकाला था? हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। आपने कितने समय मिल्किंग की थी वहां पे? मैंने 2 समय। ठीक है। 2 समय और बिल्कुल दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कम से कम आप 2 या 3 समय, मैं कहूँगा बेसिक स्टैंडर्ड होता है, 2 समय तो कम से कम आप मिल्किंग करके लें। और इससे आपको थोड़ा अंदाजा हो गया होगा कि भैंस कैसे खरीदनी चाहिए। सर कीमत कितनी रही थी इसकी? मैं 1,26 में लेके आया था। 1,26,000 में। 1.5 लाख से नीचे नहीं उतर रहे थे। ठीक है। लेकिन बड़ी कोशिश की मैंने, तो ठीक कहीं है। जाके ठीक है, यहाँ ठीक है। परचेज हुआ जी। ठीक है, ठीक है। और सर मैं आपका बाकी पशुधन भी यहाँ पे देखना चाहूंगा, हाँ जी। तो आप हमें बाकी पशुधन भी दिखाएं। अभी सर की जो ज्यादातर भैंसें हैं वो ड्राई पीरियड में है और दोपहर का समय कुछ अडर शाम तक विकसित होता है पूरा, यानी कि जो पूरा दूध उतर जाता है अडर में। तो सर इस भैंस के बारे में आप हमें बताएं। मेरी घर की भैंस है जी, जी, इसी जी। से इतनी भैंसें हुई हैं, इसको मैं सेल नहीं करता। ठीक है। एक से ये 7-8 भैंसें हुई हैं। ठीक तो है। ये ली तो मैंने ये कोई सी देसी बंदे से थी, जी, लेकिन जी। इसकी दूध की क्वालिटी बहुत अच्छी, 16 लीटर दूध देती है ये अपनी पीक पे। पीक पे 16 लीटर दूध दिया है जिसने आपको अब तक? हाँ जी। ठीक है। तो दोस्तों इस भैंस की आपकी खासियत क्या रही है सर? आपने बताया बहुत नहीं। ज़्यादा कारण है मेरे लिए, ये भाग्यशाली मानता हूँ मैं इसको। ठीक है। इससे मेरा पशुधन बड़ा है, तो मैं इसको सेल नहीं करता कभी। ठीक है। और बाकी आप कुछ पशुधन आप सेल भी कर देते हैं? हाँ जी। जो सेल के लिए अवेलेबल हो वो भी आप हमें बताते रहना। ये 5 नंबर पे खड़ी है जी। ठीक है। ये 3 महीने की वो हो चुकी है जी, चेक पास हो गई है। ठीक है, पास बड़ा करा है जी, हाँ जी। ठीक है, डॉक्टर से मैंने करवा लिया जी पास। टेस्ट करा लिया अभी। ये टेस्ट करा गाभिन लिया। है या नहीं हाँ जी, है? हाँ 3 महीने गाभिन है ये। हाँ जी। तो अब ये थोड़ा क्या बोलते हैं जिसको, एक समय दूध पे डाल दिया मैंने इसको, जी जी। क्योंकि 2 में थोड़ी दिक्कत कर रही थी। अब एक समय इसका 4 किलो दूध है। 4 केजी दूध अब भी दे रही है सर ये। इसके ये आपको सेल करनी है जी? हाँ, ये सेल करेंगे, पर लेकिन करूंगा इसको जब ये ब्याने वाली होगी। ब्याने वाली होगी। ठीक है। तो इसका हाईएस्ट मिल्क कितना रहा था सर आपके पास? 16 लीटर। 16 लीटर दूध दिया था। जी जी। कौन से ब्यांत में सर ये अब तीसरे में सोई। तीसरे ब्यांत में अब सूगी है। हाँ। ठीक है। दूसरे ब्यांत का 16 लीटर दूध था। हाँ जी। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये सर के पास अभी अवेलेबल नहीं है सेल के लिए। जब ये ब्याएगी, यानी कि जब इसकी डिलीवरी हो उसके बाद सर इसको सेल करेंगे। तो आप सर से कांटेक्ट में रहना, नंबर आपको वीडियो के अंत में मैं दूंगा। ये भी भैंस मैंने परचेज की थी जी, जी हरियाणा जी। से ही की थी। जी जी। तो ये भी बहुत बढ़िया मिल्क लैक्टेशन इसका बहुत बढ़िया, 14-15 लीटर दूध दिया इसने मेरे पास। ये भी गब्बन है जी। ठीक है। इसको कितने में लिया सर आपने? ये मैं बकरी लेके आया हूँ इसको, ठीक है। प्रेगनेंट ही लेके आया हूँ पीछे से। ठीक है। हाँ जी। आप प्रेग्नेंट लेने का क्या रीजन है? एक तो प्राइस में कम मिलती है इसलिए लेके? हाँ जी, ये भी है। और जब हम उसको तैयार करेंगे ना, तो हमें ये हमेशा ध्यान रहता है कि हमने उसको किस फीड पे तैयार किया है, ओके। कैसी फीड डाल के हम उसको तैयार कर रहे हैं। और ओके। फिर अच्छा उसका जो ब्यांत है उसके ऊपर फोकस रहता है किसान का। जी जी जी। और दोस्तों ये देख सकते हैं ये 2 भैंसें थी, ये भी सेल के लिए अवेलेबल है। और ये आपको एक अलग तरीके की भैंस मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये भैंस एक पंजाब में काफी फेमस भैंस होती थी, मीणी, अब भी होती है, लेकिन ये आधी मीणी है और आधी इसका सींग ऊपर है। मीणा उसको कहा जाता है, इसके सींग दोनों के दोनों नीचे के होते थे और इनका भी मिल्क प्रोडक्शन काफी अच्छी मानी जाती थी। तो दोस्तों ये देखिए कुदरत का एक अजूबा ही कह सकते हैं आप। तो एक सींग इसका ऊपर की तरफ है और एक नीचे की तरफ है, तो ये भी एक अलग तरीके की बात है। तो सर इस भैंस के बारे में आप हमें बताएं।
ये 4 महीने की प्रेग्नेंट हो चुकी है जी। युवराज से सुनारियां से ये प्रेग्नेंट है जी जी। तो मैं वहाँ से लेके आया था। हाँ। तो अब ये दूध दे रही है जी, 4 किलो दूध है इसके नीचे। 4 kg दूध है इसके हाँ जी, नीचे। और ये 6 महीने की गब्बन हो चुकी है। ठीक है। हाँ जी। तो दोस्तों देख सकते हैं, इसको भी आप सेल के लिए अवेलेबल करा दोगे? बिल्कुल जी बिल्कुल। तो दोस्तों यहाँ पर 2 हीफर मैं सर की आपको दिखाना चाहता हूँ। तो सर इन दोनों हीफर के बारे में आप हमें बताएं। हाँ, ये भी मैंने वहीं से सुनारियां से परचेज की थी जी। ठीक है। करमवीर जी से। तो अभी इनकी सेवा चल रही है, देखते हैं अभी यहाँ पे क्या। बहुत ठंडी कट रही है जी। और इनके नीचे जो इनका वो है ऑर्डर का बेस बहुत अच्छा है, इसलिए मैं इनको वहाँ से ठीक लेके है। आया। ये कितने में परचेज की थी सर आपने? मैंने ये 1 लाख रुपए में ली थी दोनों। हाँ जी। तो दोस्तों ये देखा आपने सर का पशुपालन। तो सर बताएं भी अपना एक तो कॉन्टैक्ट नंबर दे। कॉन्टैक्ट नंबर तो सर का मेरे पीछे आ रहा है, तो आपको यहाँ पर आ रहा है, तो उसको आप नोट कर लें। और सर आप बताएं भी आप भैंस को कैसे अवेलेबल कराते हैं? मिल्किंग करा के देंगे? बिल्कुल जी बिल्कुल। ठीक है। जब हम कोई पशु लेने जाते हैं तो मिल्किंग दे के ही लेते हैं जी। तो हमारा भी फर्ज बनता है कि हम उनको मिल्किंग 2 टाइम करा के फिर ही परचेज कराएं। ठीक है। हाँ जी। तो सर आप कोई नया मैसेज देना चाहेंगे जो नए पशुपालक है, उनको किस तरीके से इस धंधे में कामयाब हो सकते हैं? मैं तो यही कहूँगा जी, जो आज का युवा वर्ग है जी, वो इधर उधर, जैसे कई मैंने बच्चे देखे हैं कि अपने माता पिता के को बहुत ज़्यादा वो बोल के उनको कि आप हमें बाहर भेजो। कोई कह रहा है हमने कनाडा जाना है, कोई कह रहा है ऑस्ट्रेलिया जाना है, ज़मीन बेच देते हैं अपनी। ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आप एक जिम्मेदार के बेटे हैं तो मिट्टी से तो आपका जन्म हुआ है, मिट्टी से ही आपको उठ के जो हमारे पशुपालन के ऊपर ध्यान देना चाहिए। जो बहुत कुछ हमारे है इसके अंदर है। पुराने धंधे हैं, पशुपालन हो गया, हाँ जी हाँ जी। और अपना ऑर्गेनिक खेती है जी। ऑर्गेनिक खेती होगी, और भी काफी धंधे हैं, उनकी तरफ आना चाहिए। आना एक इनको एक बिजनेस के तरीके से लेना चाहिए। मेरा भी ये मोटिव है कि हम थोड़ा सा बिजनेस माइंडेड अप्रोच अपनाएं। किसान है जो हम। तो सर आपने काफी समय दिया हमें, इसके लिए सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। तो दोस्तों का नंबर नोट करके आप सर से जहाँ जानकारी, किसी भी तरीके का सवाल भी पूछ सकते हैं। तो दोस्तों मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको हमारे द्वारा बनाई गई छोटी सी कोशिश हमारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर जरूर करें, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा, क्योंकि दोपहर में मैं वीडियो बना रहा हूँ, कुछ तो रहम करें। धन्यवाद। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो में।